वेलकम बैक टू माय स्टडी चैनल। फ्रेंड्स, अगर आपने जेके एसएसबी जूनियर असिस्टेंट का फॉर्म फिल किया है और अगर आप जूनियर असिस्टेंट जॉब्स के लिए जेके एसएसबी द्वारा कंडक्ट कराए जाने वाले स्किल टेस्ट में पार्टिसिपेट करने वाले हैं तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। जैसा कि आप सभी को पता है कि जेके एसएसबी की जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है स्किल टेस्ट में या फिर टाइपिंग टेस्ट में वो है 35 वर्ड्स पर मिनट। और फ्रेंड्स, यहाँ पे आज दिन तक जितने भी टेस्ट कंडक्ट करवाती आई है जेके एसएसबी वो भी स्किल टेस्ट, तो उसमें जो है टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर जो है इसी के ऊपर जो है टेस्ट लिया जाता है जेके एसएसबी के द्वारा। सो आज के इस वीडियो में हम 10 मिनट्स का टाइम लगा के यहाँ पे फुल प्रैक्टिस जो है करेंगे और देखेंगे कितने जो है हमारी जो है कितने वर्ड टाइपिंग स्पीड आती है। सो फ्रेंड्स, अगर आपकी टाइपिंग स्पीड 40 वर्ड्स से कम है या फिर 35 वर्ड्स से कम है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। एग्जाम के दौरान आपने कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है, अगर स्टार्टिंग में मिस्टेक्स हो जाती हैं तो क्या करें क्या नहीं करें, इन सब चीज़ों के बारे में मैं अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है उसको शेयर करूंगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। सो फ्रेंड्स, विदाउट वेस्टिंग टाइम चलते हैं हम फुल प्रैक्टिस सेट की तरफ। यहाँ पे जो 10 मिनट्स का टाइम हम लगाएंगे और देखते हैं कि कितनी टाइपिंग स्पीड आती है। तो इसमें से कोई भी हम पकड़ लेते हैं। जब तक हम यहाँ पे फर्स्ट वर्ड टाइप नहीं करेंगे तब तक क्या होगा कि ये जो टाइम है यहाँ पे शो हो रहा है ये स्टार्ट नहीं होगा। तो अभी हम शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे देखो हम जो है अभी जो बना रहे हैं ये टाइपिंग, तो इसमें बहुत सारी मिस्टेक्स हो रही हैं, आपने देखा होगा। ठीक है, देखते रहिए आप अभी। परचेजिंग और रेंटिंग इक्विपमेंट। आप चाहें तो ये जो वर्ड्स हैं इनको लाउडली स्पीक भी कर सकते हैं, इनको रिपीट भी कर सकते हैं, बिकॉज आई थिंक इट इज इजी फॉर यू टू टाइप। Line is not a FIGURE figure of STWCH speech. Every
तो यहाँ पे जो हमारी एक्सरसाइज है फ्रेंड्स वो कंप्लीट हो चुकी है। 10 मिनट्स का टाइम जो है वो खत्म हो चुका है। अभी रिजल्ट देखने के लिए हमने जो है यहाँ पे इंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पे इंटर जो है हम प्रेस कर देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, टाइम यूज्ड 10 मिनट्स, ग्रॉस स्पीड हमारी है 38 वर्ड्स पर मिनट और एक्यूरेसी हमारी है यहाँ पे 97% और नेट स्पीड है हमारी यहाँ पे 37 वर्ड्स पर मिनट। तो आपने देखा हमने कितनी सारी मिस्टेक्स करी स्टार्टिंग में। तो यहाँ पे जो स्टार्टिंग में मिस्टेक हमने की है वो करने का मेरा मेन एम ये था कि आपको बताना कि अगर आपके स्किल टेस्ट के दौरान अगर स्टार्टिंग में बहुत सारी मिस्टेक्स हो जाती हैं तो आपको डीमोरल होने की जरूरत नहीं है। आप कंटिन्यू रखिए और कोशिश करिए कि थोड़ी मिस्टेक्स जो है वो कम कीजिए। मैं 100+1% गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपका स्किल टेस्ट क्वालिफाई हो जाएगा। इट इज़ नॉट अ डिफिकल्ट टास्क, बट आपको थोड़ा सा जो है पेशेंस रखना पड़ेगा। आपको जो है डीमोरल नहीं होना है। अच्छे से आप फोकस करिए और टाइप करते रहिए जो भी कंटेंट आपको दिया गया है, ठीक है। सो यहाँ पे एक्यूरेसी आपको जो चाहिए वो चाहिए आपको 95%, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 97 है, तो 90% एक्यूरेसी जो है वो भी वहाँ पे लेते हैं। जैसे सपोज कीजिए कि अगर आप यहाँ पे एक्स सर्विसमैन हैं तो आपको 10% की जो मिस्टेक्स हैं, खास करके ये तो होता है एसएससी में कि एक्स सर्विसमैन के लिए 10% की जो मिस्टेक्स हैं वो क्या होती हैं, एक्सक्यूज होती हैं। उसके बाद में जो बाकी वाले होते हैं उनके लिए, जनरल कैटेगरी वाले उनके लिए होती हैं यहाँ पे 7%, ठीक है। तो कई बार जो है 5 भी देते हैं वो 5% मिस्टेक्स। तो यहाँ पे आपको फोकस करना है कि जो आपका एक्यूरेसी लेवल है वो 95 से नीचे आपको नहीं आने देना है। वैसे आपको 90 चाहिए। जो जेकेएसएसबी टेस्ट प्रोडक्ट करवाती है स्किल टेस्ट, तो इसमें आपको एबव 90% चाहिए। तो 90 से नीचे नहीं आना है, अदरवाइज आप जो है वो इसमें जो है आपका स्किल टेस्ट जो है वो फेल हो जाएगा। तो कोशिश करिए कि 95 से आप नीचे मत आइए। तो अगर हम यहाँ पे अपना जो व्यू प्रिंट रिजल्ट्स देखना चाहते हैं तो इसको प्रेस करेंगे तो यहाँ पे जो है हमने टाइप किया है जो भी मटेरियल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स, आप कोशिश करिए अगर आपकी टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड से कम है तो आप कम से कम 2 से 3 घंटे डेली प्रैक्टिस करिए। और अगर आपकी 35 तक है तो आप 2 या 3 प्रैक्टिस यानी कि आधा घंटा जो है सुबह, आधा घंटा शाम को लगाइए तो दैट इज एनफ फॉर यू। तो फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई अभी भी कोई क्वेश्चन है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करिए, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट डेमो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।